पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में आज गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। NDMA के मुताबिक रावलपिंडी, इस्लामाबाद में आंधी तूफान और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्की है। लाहौर, नारोवाल, अटक, जेहलम, चकवाल, मियांवाली, सियालकोट में बादल बरसने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके मर्दान, पेशावर, स्वाबी, चारसदा, नौशहरा, मानसेहरा, एबटाबाद में भी आंधी तूफान और गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई की गई है। सिंध और बलूचिस्तान के बेशतर अजला में आज भी मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। IMF का पाकिस्तान से महंगाई को 5 से 7% हदफ में लाने पर जोर। पाकिस्तान का प्राइमरी सरप्लस का हदफ 1.6% मुकर्रर। IMF मिशन का दौरा पाकिस्तान मुकम्मल हो गया। IMF मिशन के सरबराह नेथन पोर्टर का कहना है आइंदा माली साल के बजट में टैक्स आमदन बढ़ाई जाए। IMF चाहता है आइंदा बजट में अखराजात की तरजीहात पर मुशावरत हो। IMF का कहना है ज़र मुबादला ज़खायर की बहाली और शरह मुबादला में लचक लाना होगी। इस्लाहात के लिए पाकिस्तानी हुकाम पर एतमाद है। आइंदा दिनों में बजट पर मज़ीद बातचीत जारी रहेगी। भारत के पास पहलगाम हमले के सबूत थे तो पाकिस्तान की तहकीकात की पेशकश कबूल करता। सलामती कौंसिल में भारत के बयान पर कौंसलर साइमा सलीम का जवाब। कहा, भारत ने पाकिस्तान का पानी रोकने की कोशिश की। पानी जंग का हथियार नहीं। पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशें आलमी सतह पर तस्लीम शुदा हैं। दहशतगर्दी के खात्मे के लिए आलमी शराकतदारों के साथ ताउन जारी रखेंगे। अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर रिजवान सईद शेख का कहना है कि सिंतास मुआहदे को एकतरफा मुअत्तल करने की कोई शक या गुंजाइश नहीं। 25 करोड़ की आबादी का पानी रोकना ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। भारतीय क़यादत के बयानात कशीदगी को हवा देने का सबब बन रहे हैं। पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद में भारतीय तैयारों की परवाज़ पर पाबंदी 24 जून सुबह 4:59 तक बढ़ा दी गई। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के मुताबिक भारतीय रजिस्टर्ड, ऑपरेटेड, मिल्कियत या लीज पर लिए गए तमाम तैयारे पाबंदी की जद में रहेंगे। पाबंदी भारतीय फौजी तैयारों पर भी लागू होगी। भारतीय एयरलाइंस या ऑपरेटर्स के ज़ेर इंतज़ाम कोई भी परवाज़ पाकिस्तानी फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल नहीं कर सकेगी। अमरीका ने शाम पर आयद पाबंदियां बाज़ाब्ता तौर पर उठा लीं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का कहना है कि शाम पर आयद पाबंदियों में 180 दिन की छूट दी गई है। पाबंदियां उठाना अमरीका और शाम के ताल्लुकात बहाली की जानिब पहला कदम है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि शाम को मुस्तहकम मुल्क बनने के लिए काम जारी रखना चाहिए। सऊदी अरब में गैर कानूनी हज की रोकथाम के लिए ड्रोन का इस्तेमाल। ड्रोन की मदद से मक्का मुकर्रमा के हुदूद में निगरानी। रोज़ाना की बुनियाद पर सैकड़ों अफराद की गिरफ्तारी। मक्का मुकर्रमा में हज परमिट की जाली इश्तिहारी मुहिम चलाने वाले इंडोनेशिया के 4 अफराद ज़ेर हिरासत। पकड़े गए अफराद के घर से मजीद 14 अफराद गिरफ्तार। किसी के पास हज परमिट नहीं थे। अमरीका ने शाम पर आयद पाबंदियां बाज़ाब्ता तौर पर उठा ली। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना का कहना है शाम को मुस्तहकम मुल्क बनने के लिए काम जारी रखना चाहिए। अमरीकी इक़दाम शाम को इस्तेहकाम और खुशहाली की राह पर गामजन करेंगे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि शाम पर आयद पाबंदियों में 180 दिन की छूट दे दी गई है। पाबंदियां उठाना अमरीका और शाम के ताल्लुकात बहाली की जानिब पहला कदम है। गजा में इसराइली फ़ौज के हमले जारी। इसराइली बमबारी से मजीद 66 फ़लस्तीनी शहीद, 185 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। 50 से ज़ायद फ़लस्तीनी मलबे तले दबकर लापता। मलबे तले एक बच्चे की वीडियो वायरल हो गई। 2 रोज़ में फाका कशी से बच्चों समेत 29 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके। गजा में भूख की शिद्दत से निढाल अफराद की खुराक तक रसाई की कोशिशें। हफ्तों बाद ताज़ा रोटी फराहम करने वाले मरकज़ पर हजूम इकट्ठा हो गया। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारों के मुताबिक मुख्तसर इमदादी सामान मार्केट, अस्पतालों और खाने तकसीम करने वाले बावर्ची खानों तक नहीं पहुँच सकी। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी एंटोनियो गुतरेस ने कहा कि इसराइल की जानिब से गजा में फराहम की जाने वाली इमदाद की इजाज़त आटे में नमक के बराबर है।
अमरीकी अदालत ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में गैर मुल्की तलबा का दाखिला रोकने से मुतालिक ट्रंप इंतजामिया के फैसले पर अमल दरामद रोक दिया। ट्रंप इंतजामिया ने जुमेरात को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का गैर मुल्की तलबा को दाखिला देने का इख्तियार मंसूख कर दिया था। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने ट्रंप इंतजामिया के खिलाफ दरख्वास्त दायर की थी और कहा था कि इस इकदाम से यूनिवर्सिटी और 7,000 गैर मुल्की तलबा पर असर पड़ेगा। बरतानिया में सियासी पनाह तलब करने वालों में पाकिस्तानी पहले नंबर पर आ गए। बरतानवी वजारत दाखिला के मुताबिक गुज़श्ता बरस सियासी पनाह तलब करने वालों में पाकिस्तानियों की तादाद 11,048 थी। मार्च 2025 में ख़त्म होने वाले बरस में मजमूई तौर पर 1,09,343 अफराद ने सियासी पनाह तलब की। साल 2023-24 में पनाह तलब करने वालों में पाकिस्तानियों का नंबर तीसरा था। छोटी कश्तियों के जरिए समंदर अबूर करके बरतानिया आकर सियासी पनाह तलब करने वालों का तनासुब 33% रहा। मार्च में ख़त्म होने वाले बरस में पनाह तलब करने वालों में दूसरा नंबर अफगानियों का रहा। उनकी तादाद 8,069 थी। ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात का रोम में 5वां दौर ख़त्म हो गया। अमेरिकी हुकाम के मुताबिक फ़रीक़ैन ने आइंदा भी मुलाकात पर इत्तफ़ाक़ किया है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात तामीरी रहे। मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है। दोनों ममालिक को मज़ीद काम करने की ज़रूरत है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरगची और मशरिक़ वस्ता में अमेरिका के नुमाइंदा ख़ुसूसी स्टीव विटकॉफ ने अपने अपने मुल्क की नुमाइंदगी की। अमरीकी सदर ने जौहरी तवानाई के पहले एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा कि मोबाइल फ़ोन कंपनियों पर भी 25% टैरिफ आयद करेंगे। यूरोपीय यूनियन के साथ किसी तिजारती माहदे की कोशिश नहीं कर रहे। यूरोपीय यूनियन पर टैरिफ 50% ही होंगे। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग के मरकजी ट्रेन स्टेशन पर एक शख्स का मुसाफिरों पर चाकू से हमला, 12 अफराद जख्मी, 3 की हालत तशवीशनाक। मुश्तबा हमलावर को गिरफ्तार कर लिया। रूस और यूक्रेन में 2022 के हमले के बाद बड़े पैमाने पर कैदियों का तबादला। रूस और यूक्रेन ने 390 सिपाहियों और शहरियों को एक दूसरे के हवाले किया। दोनों मुल्कों ने 1000 कैदियों के तबादले पर इत्तफाक किया था। फरीकैन के आइंदा दिनों मजीद कैदियों की हवालगी की तस्दीक। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बाबर सलीम स्वाति का 40 अरब रुपए के कोहिस्तान स्कैंडल की इंक्वायरी के दौरान सूबे के अकाउंटेंट जनरल के तबादले पर नाराजगी का इजहार। जंग और दी न्यूज़ में शाया होने वाली अरशद अजीज मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक कमेटी के चेयरमैन ने इस तबादले पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कौम से वजाहत तलब कर ली है। कहा कि तबादले का वक्त और इसके असरात तशवीशनाक हैं। इस नौयत के माली बेज़ाब्तियाँ मुतालिका अफसरान की मिली भगत या गफलत के बगैर मुमकिन ना थी। उकाड़ा में जीटी रोड पर ट्रॉलर की मोटरसाइकिल को टक्कर, 4 अफराद जाँ बहक। रेस्क्यू के मुताबिक जाँ बहक अफराद का ताल्लुक एक ही खानदान से है। जाँ बहक होने वालों में बाप, 2 बेटे और बेटी शामिल। और HPL PSL 10 के क्वालिफायर 2 में लाहौर कलंदर्स ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को 95 रन से हराकर इवेंट के फाइनल में जगह बना ली है। 203 रन के हदफ के ताकुब में इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम 107 रन बनाकर आउट हो गई। फाइनल में कल लाहौर कलंदर्स का मुकाबला कोयटा ग्लैडिएटर से होगा।